ठंड का समय चल रहा है। सर्दी जुकाम तो जैसे हमसे दूर होने का नाम ही नहीं ले रहा है। जब से कोविड हुआ है तब से कोविड आकर चला गया, फिर से आ जाता है, फिर से चला जाता है, लेकिन कुछ चीज़ें जो हमारे शरीर में कंटिन्यूसली बनी रह रही है वो है सर्दी जुकाम, खांसी, सांस लेने में दिक्कत होना, अस्थमा और भी ना जाने क्या क्या बीमारियां जो मोस्टली इस मौसम में होती ही होती हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसे प्राणायाम के बारे में बताने जा रही हूँ जिसको करने से आपके शरीर में गर्माहट उत्पन्न होगी और ठंड की वजह से होने वाली जितनी भी बीमारियां हैं, सर्दी जुकाम खांसी, इवन हमारे कानों में इन्फेक्शन होना, ठंड की वजह से दर्द होना, साइनस की प्रॉब्लम होना, हेडेक होना, श्वास नली से संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं वो सब धीरे धीरे दूर होने लगेगी और हमारा शरीर अंदर से गर्म बना रहेगा। तो हाँ जी, जितना योग में आसन को स्थान दिया गया है उतना ही स्थान प्राणायाम को भी दिया गया है। प्राणायाम योग में बहुत ही उपयोगी है। जैसे कि हम अष्टांग योग की बात करें तो वहाँ पे यम नियम आसन, प्राणायाम, आसन के बाद प्राणायाम को स्थान दिया गया है। तो प्राणायाम की आज मैं आपको बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाली हूँ जो प्राणायाम इस सब चीज़ों के लिए बहुत ही रामबाण इलाज के समान काम करता है। तो आज हम करने वाले हैं सूर्य भेदी प्राणायाम। हमारी दो नाड़ियाँ होती हैं, हमारी राइट नोस्ट्रल एंड लेफ्ट नोस्ट्रल। तो हमारे जो राइट नोस्ट्रल होता है वह हमारे सूर्य का स्थान होता है और हमारे लेफ्ट नोस्ट्रल में चंद्र को स्थान दिया गया है, सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी। तो आज मैं आपको सूर्य भेदी प्राणायाम के बारे में बताने जा रही हूँ जिससे हमारे शरीर के अंदर गर्माहट को उत्पन्न किया जा सकता है। तो हम सबसे पहले जानते हैं कि इसको करने की विधि क्या है और इसके फायदे क्या क्या है, यह सब हम जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो आधी अधूरी जानकारी हमारे लिए कई बार नुकसानदायक हो जाती है। तो इसको किस तरह से करना है, कितनी देर करना है और इसको करने से क्या क्या फायदे होते हैं, इस सब जानने के लिए आपको यह वीडियो पूरा देखना ही पड़ेगा। चलिए, तो आप किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाइए। अगर आप इसको सुबह सुबह करते हैं खाली पेट सूर्योदय के जस्ट पहले वाले वक्त या सूर्योदय के समय पे, तो इसका रिजल्ट सबसे अच्छे मिलते हैं। इसके लिए आपको अपनी कमर सीधी होनी चाहिए। आप किसी भी सुखासन में बैठिए, आप पद्मासन में बैठ सकते हैं, सिद्धासन में बैठ सकते हैं या फिर नॉर्मल सुखासन में बैठ सकते हैं। आपकी कमर सीधी, आपका जो चिन है वो फ्लोर के पैरेलल होना चाहिए। आप इसको चेक करने के लिए यह देख सकते हैं कि आपकी जो नोस्ट्रिल है वो आपकी नाभि से एक देखिए और चिन जो है वो फ्लोर के पैरेलल होना चाहिए। तो इससे आपका पता चलता है कि आपका फेस स्ट्रेट है, आपका फेस इस तरह से या इस तरह से नहीं होना चाहिए। उसके बाद हम प्राणायाम की मुद्रा बनाते हैं। प्राणायाम की मुद्रा के लिए आपको चाहिए कि आपके जो इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर इस तरह से मोड़ लें और उसके बाद जो आपकी रिंग फिंगर और आपकी तर्जनी मुद्रा है, लिटिल फिंगर है, उसको इस तरह से अंगूठे से टच कराएं। आपको नोस्ट्रिल को बहुत तेजी से बंद नहीं करना, आपको बहुत ही टच करना है, सिर्फ देखिए इस तरह से मूवमेंट। ठीक है, तो आप समझ गए। अब करना क्या है आपको कि सूर्य भेदी प्राणायाम के लिए आपको आपकी राइट नोस्ट्रल से इनहेल करना है एंड देन लेफ्ट नोस्ट्रल से एक्सहेल करना है। राइट से इनहेल करना है, लेफ्ट से एक्सहेल करना है, दैट्स इट। आपको यही प्रक्रिया दोहरानी है। आप देखिए मेरे साथ करके। सबसे पहले आपको इस तरह से आपको योग मुद्रा बना लेनी है। आप दूसरे हाथ से चाहे तो काउंटिंग कर सकते हैं या फिर आप ध्यान मुद्रा बना सकते हैं। उसके बाद आप इस तरह से हाथों की मुद्रा बनाइए, फेस को बिल्कुल स्ट्रेट करेंगे, राइट नोस्ट्रल से इनहेल करेंगे, लेफ्ट से एक्सहेल करेंगे, आपने देखा सिर्फ राइट से इनहेल करना है, लेफ्ट से एक्सहेल करना है। इस प्रक्रिया को आपको 11 से कम 11 बार या 21 बार करना है। इसको आप 3 बार कर सकते हो, सुबह कर सकते हो, दिन में खाना खाने के पहले वाले वक्त में कर सकते हो और
इवनिंग में सूर्यास्त के पहले के वक्त या फिर सोने के पहले भी आप इस चीज़ को कर सकते हैं। तो 11 बार से लेकर 21 बार आप इस चीज़ को स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन इसको उन लोगों को बिल्कुल नहीं करना जिसको कि हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है या फिर पेट में छाले, अल्सर, पैप्टिक अल्सर की समस्या है, वो इस चीज़ को थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं। जिनको श्वास से जुड़ी जो भी समस्या है वह लोग यह प्राणायाम बहुत अच्छे से कर सकते हैं और ख़ासतौर पे ठंड के वक्त में। तो नमस्कार, आज से ही आप यह प्राणायाम करना स्टार्ट कर दीजिए, फिर देखिए आपके ठंड से होने वाली सारी बीमारियां आपसे दूर हो जाएंगी। नमस्कार।